हेलो मेरे फ्रेंड। मैं स्लीप मास्टरी के लिए आप लोगों को हर दिन टिप्स देता हूँ, बिकॉज स्लीप ही वो आपका एनर्जी है जिसको आप हर दिन 8 घंटे लेते हो तो आप पूरा दिन इनर्जेटिक और कॉन्फिडेंट फील करते हो। तो दोस्त, अगर आपको रात को सही नींद नहीं आ रहा है नॉइज़ के चलते, तो दोस्त जैसे कि आपको वाइट नॉइज़ यूज़ करना चाहिए, जो कि आप लोगों का स्लीप को डिस्टर्ब नहीं करता है, जो कि आपके स्लीप को इम्प्रूव करता है। देन यू कैन use white noise and it will improve your sleep quality and it will boost your sleep quality. So white noise is perfect, and white noise will be very impactful and very very good, your my friend.